السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى وللذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. معزز حاضرین، اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کے صیام کو، قیام کو، تلاوت کو، ذکر و اذکار کو اور دیگر تمام نیکیوں کو شرف قبولیت بخشے. بولیے آمین. میں نے سورہ بقرہ کے درمیانی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تعالی نے مرد و عورت کے درمیان ایک مسئلے کی وضاحت کی ہے. عام طور سے میاں بیوی، شوہر اور بیوی کے درمیان کچھ باتیں ہو جایا کرتی ہیں، اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ کے اندر بیان کیا ہے. ایلا کا حکم بیان کیا ہے. ایلا کسے کہتے ہیں؟ الف یا زر ای لام علی زبر لا حمزہ ساکن، ایلا. ایلا کا معنی ہوتا ہے قسم کھانے کے. شوہر قسم کھا لیتا ہے اپنی بیوی کے تعلق سے کہ میں ایک مہینہ تم سے بات نہیں کروں گا، تم سے تعلق قائم نہیں رکھوں گا، دو مہینہ تعلق قائم نہیں رکھوں گا، تین مہینہ تعلق قائم نہیں رکھوں گا. شوہر یہ قسم کھا لیتا ہے. اگر وہ شوہر جو اس طرح کی بات اپنی بیوی سے کہہ دے کہ میں ایک مہینہ، دو مہینہ، تین مہینہ تم سے تعلق قائم نہیں رکھوں گا، اگر وہ اپنے اس کہے ہوئے بات کی پاسداری کرتا ہے، اس پر قائم رہتا ہے اور مہینہ گزر جانے کے بعد پھر تعلق کو قائم کر لیتا ہے، تو ایسے شوہر پر کوئی گناہ اور کوئی کفارہ نہیں ہے. شوہر نے بیوی سے کہا ایک مہینہ تعلق نہیں قائم رکھوں گا، اٹل رہا اپنی بات پر، ایک مہینہ تک قائم نہیں کیا تعلقات کو اپنے، ایک مہینے کے بعد شوہر نے بیوی سے تعلق قائم کر لیا، تو ایسے شوہر پر کوئی گناہ اور کوئی کفارہ نہیں ہے. مگر اس کے الٹا، شوہر نے دن میں کہا کہ میں تم سے ایک مہینہ تعلق قائم نہیں رکھوں گا، قسم ہے تیری، قسم کھا کر کے دن میں کہا، رات میں بسم اللہ کر دیا، تعلق قائم کر لیا ایک ہفتے کے بعد، دو ہفتے کے بعد، تو ایسے شخص پر کیا ہے؟ کفارہ ہے. جی، اور عام طور سے لوگ ایسا کر کے گزر جاتے ہیں اور انہیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کفارہ بھی نہیں ادا کرتے. کفارہ کیا ہے کسی کو معلوم ہے؟ شعیب دا، کفارہ کیا ہے؟ ایلا کا کفارہ بارک اللہ فیکم نے، جزاک اللہ خیر. ایلا کا وہی کفارہ ہے جو قسم کا کفارہ ہے. قسم کا کفارہ کیا ہے؟ قسم کا کفارہ، آدمی بات بات پہ قسم کھاتا ہے، واللہ باللہ تاللہ قسم کھاتا ہے، چاہے وہ بیوی کے تعلق سے قسم کھائے، چاہے تجارت میں
कारोबार में किसी से बात लेन देन में किसी तरह की कोई कसम खाता है और अगर अपने उस कसम पर खरा नहीं उतरता है तो उसे कफारा अदा करना है। और कफारा क्या है कसम का? किसी को मालूम नहीं। 10 गुलाम को खाना खिलाना। जी 10 गुलाम को खाना खिलाना। 10 गुलाम को खाना खिलाना। मजीद किसी को मालूम नहीं। बारकल्लाहु फीकुम। मजीद और कोई जवाब? कुर्बानी देना। बारकल्लाहु फीकुम। और मजीद किसी के पास कोई जवाब? जी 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 माशाअल्लाह आधे जवाब ठीक हैं। पहला बारकल्लाहु फीक, पहला क्या करना है? कसम खा लिया और कसम पर खरा नहीं उतरा, तोड़ दिया कसम को, तोड़ दिया तो उसका पहला कफारा है एक गर्दन आज़ाद करना, एक गुलाम आज़ाद करें। अब अगर कोई शख्स इसकी ताकत नहीं रखता, आज गुलाम मिलते भी कहाँ हैं, तो 10 मिस्कीन को खाना खिलाना है। 10 मिस्कीन को, इतना 10 मिस्कीन, 20 नहीं, 10 मिस्कीन को खाना खिलाना है। ये दूसरा, मिस्कीन को खाना नहीं खिला सकते, और खाना भी कैसे खिलाना है? चाहे रोज़ाना एक एक मिस्कीन को खाना खिलाइए, चाहे इकट्ठा 10 मिस्कीन को बैठा करके खाना खिला दीजिए, चाहे दो दो तीन तीन अपनी ताकत और उसात के एतबार से आप खाना खिला सकते हैं। तो 10 मिस्कीन को खाना खिलाना है। 10 मिस्कीन को खाना अगर खिलाने की ताकत नहीं है तो फिर 10 मिस्कीन को आप कपड़ा पहना दीजिए, ये तो और मुश्किल काम है। जो आम तौर से समाज में जो कपड़े राइज हैं, जिन कपड़ों में नमाज हो जाती है, अब ऐसा नहीं कि जो बातनी लिबास है बनियाइन वगैरह पहना दो, ऐसा नहीं, जो समाज के जो जाहिरी लिबास हैं जिनमें आमतौर से नमाज हो जाती है, ऐसे कपड़े पहनाना है। अब अगर ये तीनों शर्तों पर आदमी खरा नहीं उतर रहा है, कफारा गुलाम नहीं आज़ाद कर पा रहा है, 10 मिस्कीन को कपड़े नहीं पहना सकता, 10 मिस्कीन को खाना नहीं खिला सकता, तो फिर 3 दिन के बाद 3 दिन के लगातार रोज़े रखने हैं। पहले स्टेप है कि पहले गुलाम करना है, आज़ाद करना है, फिर उसके बाद जो है खाना खिलाना है, कपड़े पहनाना, ये तीनों काम अगर नहीं आदमी ताकत रखता करने की, तो फिर 3 दिन के वो लगातार रोज़े रखे, छोड़ पकड़ नहीं कि एक दिन का रखे, दूसरे दिन नहीं, तीसरे दिन फिर रखे, तीनों लगातार रखना है, इसमें कंटिन्यू है। ये इसका कफारा है कसम का। और अगर कोई शख्स अपनी ख़ास तौर से बीवी को कह देता है कि मैं 1 महीना ताल्लुक कायम नहीं रखूँगा और उस कसम को तोड़ देता है, तो ऐसे शख्स के लिए कसम का कफारा है। आयत में अल्लाह ताला ने तरबुसु अरबाअत अशहर के अल्फाज बयान किए हैं कि ये ताल्लुकात तुम 4 महीने से ज्यादा खत्म नहीं कर सकते। कोई शौहर अपनी बीवी से 4 महीने से ज्यादा ताल्लुकात को खत्म नहीं कर सकता, ताल्लुकात को बिगाड़ नहीं सकता 4 महीने से ज्यादा। आगे अल्लाह ने फरमाया फइन फाउ फ़इन्ना अल्लाह गफूर रहीम। अगर तुम ज़्यादा से ज़्यादा, तुम्हारी मुद्दत 4 महीना है कि तुम 4 महीने अपनी बीवी से अलग रह सकते हो, ताल्लुकात को कायम नहीं रख सकते, मगर 4 महीने के बाद फ़इन्फ़ाउ फ़इन्ना अल्लाह गफूर रहीम, या तो तुम रुजू कर लो अपनी बीवी को, ताल्लुकात को कायम कर लो, और अगर तुम्हारा इरादा तलाक देने का है फ़इन अज़मुत तलाक, अगर तुम्हारा इरादा तलाक देने का है فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ, तो जान लो कि अल्लाह सुनने और देखने वाला है। और आपको मालूम है कि आज समाज की जो हालत है, इस तरह के वाकयात और इस तरह के केसेस आए दिन बढ़ते जा रहे हैं। महीने भर में तकरीबन 10 केसेस हमारे पास आते हैं, मौलाना इस तरह हमने तलाक दे दी है, फला आदमी इस तरह तलाक दे दी है, इसकी क्या शक्ल है, इसकी क्या सूरत है, 1 महीने के अंदर 10 केसेस आ रहे हैं हमारे पास। तलाक की ये बढ़ती हुई रफ्तार देख करके, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है इन अबगज़ल हलाल इंदल्लाह अत्तलाक, हलाल चीजों में तलाक देना जायज तो है, जायज चीजों में सबसे मबगूज ना पसंदीदा चीज अल्लाह के नजदीक तलाक है।
गुजारा करो अपनी बीवी के साथ, किसी भी सूरत में सब्र करके, बर्दाश्त करके, तहम्मुल करके, उसकी बाज कमियों पर सब्र करके गुजारा करो अपनी बीवी, तलाक मत दो। क्यों? खानदान तबाह बर्बाद हो जाता है, खानदान उजड़ जाता है। निकाह हुआ, निकाह के जरिया जैसे ही मर्द ने कबिल तो कहा कि मैंने तुझे कबूल किया, एक खानदान की बुनियाद पड़ती है निकाह के जरिया। यह ऐसा पाकीज़ा और मुकद्दस रिश्ता है कि आदमी जैसे ही कबूल किया का इकरार कर लिया, वैसे ही एक खानदान की बुनियाद पड़ जाती है। चंद सालों के बाद चंद बच्चे वजूद में आ जाते हैं, और जब ये दोनों मियां बीवी की ये दो जो बुनियादें हिल जाती हैं, टूट जाती हैं, बच्चे उसमें दब करके मर जाते हैं, बच्चों की जिंदगी अजीरन हो जाती है, तबाह हो जाती है। माँ कहीं है, बाप कहीं है, बच्चे बेचारे कहाँ हैं, कोई उनका पुरसाने हाल नहीं होता। उनकी तालीम, उनकी तरबियत, उनकी परवरिश, पूरा जो खानदान जो की जो बुनियाद रखी गई थी, बुनियाद हिल करके रह जाती है। इस वजह से तलाक देना जायज तो है, मगर बहुत मुश्किल हालात में कि आदमी अब सिवाय तलाक के और कोई चारा नहीं है, ऐसी कंडीशन में आदमी तलाक दे। तलाक के बहुत सारे असबाब हैं। हमने आज तक कहीं ये किसी की जबान से ये नहीं सुना कि मेरी बीवी नमाज नहीं पढ़ती है, मेरी बीवी नेक काम नहीं करती है, मेरी बीवी कुरान की तिलावत नहीं करती है, इस वजह से मैं आजिज आ गया हूं, मैं अपनी बीवी को छोड़ना चाहता हूं। इस तरह के बातें हमारे कानों से नहीं टकराई। बात क्या होती है? मेरी बीवी मेरी बात नहीं मानती, मेरी बीवी वालिदैन की खिदमत नहीं करती, इस तरह की बातें सामने आती हैं। अगर कोई शौहर बगैर माकूल शरई उज्र के अपनी बीवी को तलाक देता है तो बहुत बड़ा मुजरिम है, बहुत बड़ा मुजरिम है अल्लाह की नजर में। और इसी तरीके से अगर कोई बीवी अपने शौहर से बगैर किसी माकूल उज्र के तलाक का मुतालबा करती है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरत के लिए फरमाया, अय्युमा इमरातिन सालत ज़ौजहा, ऐसी औरत जो अपने शौहर से तलाक का मुतालबा करे बगैर किसी माकूल उज्र के, तो उस पर जन्नत की खुशबू हराम है। अंदाजा कीजिए, कभी कोई औरत कहती है कि मेरा शौहर मुझे नमाज नहीं पढ़ने देता, मेरा शौहर एक तो खुद बेनमाजी है और मुझे भी नमाज नहीं पढ़ने देता, इस वजह से मैं अपने शौहर से छुटकारा चाहती हूं। कभी इस तरह की बातें, मेरा शौहर मेरी डिमांड पूरी नहीं करता है, मेरा शौहर मेरी जो है बात नहीं मानता, इस वजह से वो तलाक का मुतालबा करती है। तलाक की जो असबाब हैं, सबसे पहला जो सबब है जिसकी वजह से तलाक वाक़े होती है और आदमी शौहर तलाक देता है, सबसे पहला सबब और बुनियादी सबब, बुराई, गुनाह, अल्लाह की नाफरमानी, ये पहला सबब है। ज़ौजैन मियां बीवी, ये जब गुनाहों, बुराइयों और अल्लाह की नाफरमानियों में लतपथ हों, इन गुनाहों की वजह से उनकी जिंदगी नहुसत जार बन जाती है, उनके दरमियान जो महब्बत, जो ममद्दत, जो आपसी लगाव होता है, जो अपनायत होती है, वो खत्म हो जाती है गुनाह की वजह से, बुराई की वजह से, अल्लाह की नाफरमानी की वजह से। और इसकी जगह पर नफरत, इनाद, बुग्ज, कीना, हसद, जलन और इस तरह की दीगर जज्बात की आदमी दिल के अंदर परवरिश करने लगता है। और जब आदमी शौहर बीवी के खिलाफ, बीवी शौहर के खिलाफ जब दिलों में नफरत के, बुग्ज के, जलन के और अपनी बरतरी के जब जज्बात परवरिश पाएंगे, तो बात बात में झगड़ा होगी, छोटी बात हो, छोटा मसला हो, बड़ा मसला हो, हर बात में झगड़ा होगी, और झगड़ा होते होते नौबत तलाक तक पहुंच जाती है। यह सबसे पहला कारण है तलाक का कि बुराई, गुनाह और अल्लाह की नाफरमानी की वजह से तलाक की नौबत आती है। अल्लाह ने फरमाया, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम, तुम्हें जो कुछ मुसीबत पहुंचती है वो तुम्हारे आमाल, तुम्हारी करतूतों का नतीजा है। और तलाक ये सबसे बड़ी मुसीबत है, तलाक ये सबसे बड़ी मुसीबत है। खानदान उजड़ जाता है, खानदान तबाह बर्बाद हो जाता है, बताइए इससे बड़ी मुसीबत और क्या हो सकती है। तो ये पहला सबब है, इसका हल ये है
कि लोग नाफरमानियों, गुनाहों और बुराइयों से अपने आप को बचाएं। पिछली और साबका ज़िंदगी में जो गुनाह और जो बुराइयां सरज़द हो गई हैं, उन गुनाहों से, उन बुराइयों से अल्लाह से तौबा करें, सच्ची तौबा करें, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करें। जब अल्लाह राज़ी होगा, मियाँ बीवी खुद ब खुद राज़ी हो जाएंगे। और जब अल्लाह राज़ी नहीं होगा, आप कितना भी मियाँ बीवी एक दूसरे को राज़ी करने की कोशिश कर लें, कतान राज़ी नहीं कर सकते। तो पहले अल्लाह को राज़ी करें, फिर एक दूसरे को राज़ी करने की कोशिश करें। यह पहला सबब है। दूसरा सबब शकूक, शुबहात, हद से ज़्यादा बदगुमानियाँ। शौहर बीवी के ऊपर शक करता है, बीवी शौहर के ऊपर शक करती है। आदमी घर के अंदर गया, देखा बीवी टेलीफोन पे लगी हुई है, किससे बात कर रहे हो? अरे भाई, उसके रिश्तेदार हैं, उसके माँ बाप हैं, उसके भाई बहन हैं, दीगर रिश्तेदार उसके हैं, बात कर रही हो, किससे बात कर रही हो? जब देखो तो हमेशा मोबाइल पे लगी रहती हो। शौहर बीवी के मोबाइल को चेक करता है, व्हाट्सएप चेक करता है, दीगर ऐप्स चेक करता है, क्या क्या रखी है, कहाँ किससे बात हो रही है, किससे कॉलिंग हो रही है, पूरा रिकॉर्ड चेक करता है। हद से ज्यादा शक और शुबा ये रिश्ते की बुनियाद को, जड़ को हिला करके रख देता है। बदएतमादी पैदा होती है इससे। और जब आदमी शक के दायरे में आ जाता है तो उसका कोई इलाज नहीं है। इसलिए रिश्तों के दरमियान एतमाद पैदा करने की जरूरत है। बीवी, बाज़ बीवियां भी, बाज़ औरतें भी बहुत ज्यादा शक की होती हैं। शौहर घर से बाहर गया, जरा सा ताखीर हो गई, कहां थे अभी तक, कहां थे अभी तक? अरे भाई, वो शौहर है आपका, बाहर गया हुआ है सौदा लेने, नमाज पढ़ने, उसके बाहर की अपनी दुनिया है, दोस्त अहबाब है, कोई मिल गया होगा, 10 मिनट उसने वक्त ले लिया, कहां थे अभी तक? जज बन करके जो है फैसला करने लगती है, हिसाब, एक एक मिनट, एक एक वक्त का हिसाब लेने लगती है। अल्लाह ने मर्द को कौवाम बनाया है, मर्द निगरान है, हाकिम है, हुकूमत ये कर रही है। जब गाड़ी उल्टी चलने लगेगी तो जाहिर है एक्सीडेंट तो होगा ही, और इसके नतीजे में तलाक तक बात पहुंच जाती है। तो इसका हल ये है कि मियां बीवी आपस में एक दूसरे के ऊपर एतमाद रखें, भरोसा करें, तवक्कुल करें, मरने और मारने वाली बात ना करें, बल्कि एक दूसरे के ऊपर जान निछावर करने वाली बात करें, तो इंशाअल्लाह तलाक के जो है, तलाक से छुटकारा पाया जा सकता है। यह दूसरा सबब। तीसरा सबब कि बाज औरतें अपने खाविंद की हद से ज्यादा नाफरमान होती हैं। खाविंद की नाफरमानी यह तीसरा सबब है, बात बात पर खाविंद की नाफरमानी, और खाविंद की शौहर की इज्जत की कोई परवाह नहीं करती। शौहर किसी काम के करने का हुक्म दे या किसी काम से मना करे तो ये उसके उल्टा ही करती हैं। बीवियां क्या करती हैं? उसके उल्टा ही करती हैं। शौहर, अरे, और फिर बात बात में तकरार, लड़ाई झगड़े। कभी कभी शौहर तैश में आता है और कहता है कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। बीवी कहती है तलाक दे करके दिखाओ। बीवी बोलती है तैश में, बीवी भी चैलेंज करती, तुम तलाक दे करके दिखाओ, फिर हम तुम्हें बताते हैं। मर्द तैश में आता, अरे बीवी हमको हमारी मर्दानगी चेक कर रही है। मर्द तैश में आता, कहता ले तलाक तलाक तलाक, दे डालता है तलाक। लिहाजा औरतें ये मर्दों के मातहत हैं। लिर्रिजाल अलैहिन्न दरजा, अल्लाह ने मर्दों को औरतों पर एक दर्जा की फजीलत अता फरमाई है। औरतें मर्दों की इज्जत करें, उनका एहतराम करें, और दूसरों के सामने खास तौर से अपने शौहरों की बुराइयां ना करें। यह बात जहां चार सहेलियां इकट्ठा होती हैं, चार औरतें इकट्ठा होती हैं, हमारे मियाँ जी तो ऐसे हैं, हमारे मियाँ जी तो बात ही नहीं मानते, तो मियाँ जी क्या करके शौहर की इज्जत को तार तार करने की कोशिश करती हैं। और जब शौहर के कानों तक ये बात पहुंचती है तो शौहर गुस्से में आ करके कहता, आओ घर बताते हैं। घर आती है, लड़ाई शुरू, झगड़ा शुरू, और लड़ाई झगड़े में बात तलाक तक पहुंच जाती है। ये तीसरा सबब है खाविंद की नाफरमानी। चौथा सबब है बेएतदाली। किसी भी घर का निजाम जब एतदाल, इफरात और तफरीत का शिकार हो जाए कोई भी घर, तो उस घर, वो घर जहन्नम जार बन जाता है।
शौहर के पास अच्छा खासा पैसा है, मगर इतना बखील है, इतना कंजूस है कि बीवी की जो जायज जरूरियात है वो भी पूरी नहीं करता। अब जाहिर है कि बीवी की अपनी जरूरियात हैं, उसकी जो जायज जरूरियात है उनका पूरा करना जरूरी है, मगर शौहर बखीली और कंजूसी का मुजाहरा करते हुए उसकी उन जरूरतों को भी पूरा नहीं करता। अब जाहिर है बीवी की भी अपनी इज्जत नफ्स होती है, वो भी चार औरतों के पास जाती है शादी अकीके और दीगर जो है मौके से, मिलती है कुछ औरतों से, उसकी भी अपनी इज्जत नफ्स होती है, वो दूसरे अपने हम उम्र औरतों अपनी सखियों और सहेलियों से मिलती है, सखियां पूछती हैं ये वही कपड़ा है जो गुज़िश्ता साल तूने पहना था, इसकी इंसल्ट होती है, इसकी बेइज्जती होती है, कब तक ये बर्दाश्त करेगी ये बीवी। शौहर के पास तो माशाल्लाह रुपए पैसे की कमी नहीं है, मगर चूंकि शौहर बेचारे बहुत बड़े बखील कंजूस मक्खी चूस न जाने क्या क्या है, घर पहुंचती है फिर पूरे घर को अपने सर पर उठा लेती, मेरी बेइज्जती हो गई, मेरी सखियों ने मेरी सहेलियों ने मुझे ताना दे दे करके मुझे बुरा भला कहा है, तो ये हद से ज्यादा बखीली और कंजूसी ये घर के निजाम को दरहम बरहम करने की एक शक्ल है। और अगर शौहर मियां बहुत ज्यादा पैसा है बहुत ज्यादा लुटा रहे हैं उसमें भी खतरा है, हद से ज्यादा लुटा रहे हैं, बीवी कुछ डिमांड कर रही है उससे अच्छा ला करके दे रहे हैं, बीवी की यह जरूरत नहीं है मगर ला करके फिर भी दे रहे हैं, इन दोनों सूरतों में घर का जो तवाजुन है वो बिगड़ करके रह जाता है, बरकतें खत्म हो जाती हैं, आदमी घर के निजाम को सिस्टम को मेंटेन करने की कोशिश करता है, कंट्रोल करने की कोशिश करता है, नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से मियां मैं तो इतना पैसा ला के कमा के लेके आता हूं, कहां जाता है पैसा, कहां उड़ जाता है, मर्द बीवी से हिसाब लेना शुरू कर देता है, बीवी सब मैं खा लेती हूं, सब मैं पहन लेती हूं, सब मैं कर डालती हूं, खर्च कर डालती हूं, झगड़ा शुरू होता है, और इस तरह झगड़ा होते होते बात तलाक तक पहुंच जाती है। लिहाजा ऐसे हालात में चाहिए कि आदमी एतदाल की राह अपनाए, मियाना रवि की राह अपनाए, बहुत ज्यादा खर्च न करे, बहुत ज्यादा बखीली से काम न ले, बल्कि इन दोनों के बीच का रास्ता अपनाए, घर का निज़ाम इंशाल्लाह पुरसकून और साजगार होगा इंशाल्लाह। ये चार असबाब अहम असबाब हैं।